क्या आपका सांस फूल जाता है, सीने में बलगम जम जाता है और खांसी खत्म नहीं होती, तो ये बलगमी दमा हो सकता है। इसकी मुख्तलिफ अलामात हैं, जैसे सांस लेने में दुश्वारी, सीने में जकड़न, खांसी के साथ बलगम, सांस लेते वक्त सीटी की आवाज, रात को मसला बढ़ जाता है। इन सब मसाइल में होम्योपैथिक दवा एंटी टार्ट बेहतरीन और मुफीद समझी जाती है। इसका तरीका इस्तेमाल एंटी टार्ट 30 में दिन में 2 बार 3 से 4 ड्रॉप 1 घूंट पानी में मिलाकर इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह बेहतरीन रिजल्ट्स आएंगे। मसला ज्यादा हो तो कंसल्टेशन के लिए राब्ता कर सकते हैं।